आता हूँ दिया, ध्यान रखना घर का। हाँ जी, जल्दी आइएगा। हाँ। फिर से छींक दिया ना बेटा, राहुल निकल रहा था, छींक दिया फिर से। ओ बहुरिया। हाँ मम्मी जी। पूजा की थाल लेके आओ। हाँ। सत्यानाश हो, माँ बाप कुछ सिखा के भेजा है कि नहीं भेजा है? जब देखो छींक देती है। पता है छींकने के बाद सबका मासूम हो जाता है, 1 घंटा तक उठते नहीं है। जी मम्मी जी। जब देखो छींक देती है, पता नहीं माँ बाप का घर से क्या सीख के आई है। आती हूँ गुसल खाने से। नहीं मम्मी जी, आप नहीं उठ के जा सकती है। और आप क्या, मम्मी जी जा रही थी, छींक दिए ना। नहीं मम्मी जी, आपके साथ रिस्क नहीं। मम्मी जी बैठिए, मम्मी जी आप बैठिए। अब 1 घंटे से पहले आप यहाँ से उठ के नहीं जाइएगा मम्मी जी।